तगड़ा गुपचुप वाला आ गया तुम्हारे गांव में, आ जाओ सब लोग। हम भी गुपचुप खाएंगे, चल चल चल। अरे मुझे पकड़ दो, अरे कचर कहीं बंद करो, सबको एक साथ मिलेगा गुपचुप खाने को। क्या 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 क्या? ये लो बे, खाओ अब एक साथ। मैं से खा रहा हूँ तो टाइम